जेम दीने तो गुर पे चल। जिवें लखबीर कोलो दीने कांगड़े तो सतगुरु जी अगे चले हन, ओ कथा श्रवण करना करो। एक दिन सतगुरु पए दयाल, क्योंकि जड़ा लखबीर है इन्हें महाराज की बड़ी सेवा की सी, और महाराज ने इनू पहला पुछना किया सी कि हे लखबीर असी तेरे को तां टिकांगे जे तू सानू टिका सके, जे तू भी सा फते और गुलाबे मसंद वांगू सिरको हारे ता सानू होनी दास दे। महाराज कहंदे असी किते होर जाके पड़ा टिकाना कर लवांगे, जे तू सानू रख सकदा तां दसी, साडे पिछे फौजां हन, फौजां लगियां होईयां। तां ओह उहने कहना कीता लखबीर नूं, महाराज ताडे तो आउण तो पहला साडे सिर तो टपना पवेगा किसे भी फौज। महाराज नूं रखिया, बड़ी सेवा की। महाराज एक दिन उहदे ते बड़ा दयाल होए हन, बड़े प्रसन्न होए हन। दयो प्रसाद नकार निज थाल, और महाराज जिहड़ा प्रसाद आप छक रहे सन ओ शीत प्रसाद जो बड़ा पवित्र सी महाराज दे छकिया होया, महाराज दे जूठा प्रसाद जिहड़ा सी, और महाराज ने वो थोड़ा को काट के लखमीर नू देना किता है। सो लखमीर ने जे घर ले गयो, और महाराज ने ता लखमीर नू कहा कि इत्थे ही छकना कर ला, पर उन्हें कहना किता नहीं महाराज मैं आपके परमार समेत छकांगा, क्योंकि ताडा प्रसाद ताडा दिता होया शीतल प्रसाद शीत प्रसाद है, थोड़ा थोड़ा वरत लांगे सारे रल के सारा परिवार छकांगे। ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸੰਗ ਹੈ ਇਹ ਹੋਰਨਾਂ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸੂਰਜ ਗ੍ਰੰਥ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਊਕ ਮਾਤਰ ਦੱਸਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸੋ ਜਾਏ ਕਰਨੀ ਕੈ ਪਾਨੇ ਦਿਓ, ਔਰ ਲਖਮੀਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਸੀਗਾ ਉਹ ਆਪਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਕੀਤਾ, ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਰੱਖਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸ਼ੀਤਲ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਸ਼ੀਤ ਪ੍ਰਸਾਦ ਹੈ। ਸੋ ਕਰਨੀ ਕੋਨੇ ਦਬਵਾਇਓ, ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਛਕ ਲਈਏ, ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸ਼ੀਤ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਹੈ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਨੁੱਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਇਆ ਪਟਵਾਇਆ, ਔਰ ਟੋਇਆ ਪਟਵਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਸੱਟਤਾ, ਔਰ ਮਿੱਟੀ ਪਾ ਕੇ ਉਹ ਦਬਣਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਹਮ ਸਰਵਰੀ ਕਿਮ ਜੀਐ ਖਾਇਓ, ਉਹਦੀ ਘਰ ਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਸੀ ਸਰਵਰ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਲਾਲਾ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਛਕ ਲਈਏ, ਉਹ ਵੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਜੂਠਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਛਕ ਲਈਏ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਸਖੀ ਸਰਵਰ ਨੇ ਛੱਡਣਾ ਨੀ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਉਜਾੜ ਦੇਵੇਗਾ, ਸਾਨੂੰ ਨਸ਼ਟ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਹਲੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਮਾਲਵੇ ਦੇ ਲੋਕ ਸਨ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਜ ਵੀ ਮੰਨਦੇ ਹਨ ਸਖੀ ਸਰਵਰ ਨੇ ਗੁੱਗੇ ਨੂੰ, ਇਹ ਜ਼ਿਆਦੀਆਂ ਝੂਠੀਆਂ ਪੂਜਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਹਲੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਤਾਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਵੀ ਇਹ ਜ਼ੋਰਾਂ ਤੇ ਸੀ ਸਖੀ ਸਰਵਰ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੇ ਖੁਦ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਛੱਡ ਕੇ ਸਖੀ ਸਰਵਰ ਨੂੰ ਪਹਿਲ ਦਿੱਤੀ, ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਤਾਂ ਦਿਆਲ ਹੋ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਲਖਬੀਰ ਤੇ ਵੇਖੋ ਕਿੰਨੇ ਦਿਆਲ ਹੋਏ ਹਨ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਦੇਤਾ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ, ਔਰ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਨੇਕ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਬੇਅੰਤ ਬਰਕਤਾਂ ਸਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਛੂਹ ਕੇ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਜੂਠਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਹੱਥ ਲੱਗਿਆ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਜਿਹੜਾ ਛਕੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕੁਝ ਮਿਲ ਜਾਣਾ। ਪਰ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਘਰ ਦੀ ਸੋਚ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਲਖਮੀਰ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ ਰਗੜਨਾ ਕਰਤਾ, ਔਰ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਹੈ ਉਹ ਦਬਣਾ ਕਰਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਰਵੀਖੀ ਸਰਵਰ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸ਼ੀਤ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਛਕ ਸਕਦੇ ਹਾਂ।
हमारी जड़ अब ही ते जाए। कहते जे असी भी आ शीतल प्रसाद छक लेंगे, शीत प्रसाद छक लिया जिहड़ा सखी सरवर है साडी जड़ पुट देगा, सानू जिहड़ा पीर है खा जाएगा, साडा सारा टब्बर खवार कर देवेगा। इस तरह ओ सखी सरवर तो डरदा ही है, पर जिहड़ा परमेश्वर की जोत है ओनू पछानना नहीं कर रही गई। लीनो उन लखमीर बुलाए, लखमीर जो महाराज के चरणा का सेवक सी इनू भी भरमाणा कर लैंदी घर दी ने गल्लां विच ला लिया कि दी भी आपां नू सखी सरवर मार देगा, आपां दे बड़े वड्डे पुजारी हां और जे आपां महाराज का प्रसाद छक लिया तो उहदे तों आपां टुट जावांगे, उह सानू मार देगा, साडी जड़ पट देगा, सारी दा अंत मंत खा जावेगा। फिर सतगुरु के पासे आयो, और जो रात लंघ गई दिन चढ़ गया, सतगुरु दे कोल लखमीर हाजिर होया, जो महाराज दे पास गया है कहो उन्हें हम टब्बर खुलो आयो। और महाराज ने कुछ ना किया कि लखमीर ए भाई लखमीर तुझे जो प्रसाद दिता है शगना कर लिया ही, कोई छक लिया है ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਝੂਠ ਮਾਰਿਆ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ, ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਛਕ ਲਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਟੱਬਰ ਸਮੇਤ ਛਕ ਲਿਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਖਾਧਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਉਹ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਦੋਰਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜਾਣੀ ਜਾਣ ਹੁੱਤ ਕਹੀ ਲਖਮੀਰ ਤੈ ਝੂਠੀ ਬਾਤ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸਤ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਹੀ ਸੱਚਾ ਗੁਰੂ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਸਾਰੇ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਘੱਟ ਘੱਟ ਕੇ ਅੰਤਰ ਕੀ ਜਾਣ ਭਲੇ ਬੁਰੇ ਕੀ ਪੀਰ ਪਛਾਣ। ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ ਮੋਰ ਪ੍ਰਾਪ ਸਭ ਵਿਦ ਜਾਣਨ ਹਾਰ, ਘੱਟ ਘੱਟ ਮਾਲਕ ਦਿਲਾਂ ਕਾ ਸੱਚਾ ਪਰਵਦਗਾਰ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ। ਉਤਰੇ ਕਾਲ ਦਰਸ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਗੁਰੂ, ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਜਾਣੀ ਜਾਣ ਹਨ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਲਖਮੀਰ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਝੂਠ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਛੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਛਕ ਲਿਆ, ਛਕਿਆ ਤੂੰ ਹੈ ਨੀ, ਔਰ ਸਿੰਘਣੀ ਕਹੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਦੇ ਤੂੰ ਦੱਬਤਾ ਕੋਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਝੂਠ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਛਕ ਲਿਆ ਹੈ। ਤੋ ਸਤਿਗੁਰ ਗੁੱਸੋ ਕੀਓ ਰਹਿਓ ਦੂਰ ਮਨ ਜਾਤ, ਤਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਹਿਰਦੇ ਤੋਂ ਗੁੱਸਾ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਹੈ ਇਹ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਤਾਂ ਇੰਨੇ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਏ ਸਨ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦੇ ਦੇਣ ਲੱਗੇ ਸੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਉਹਨੇ ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪਰਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੇ ਪਾਤਰ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਗਾ। ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਝੂਠਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਸੰਗਤ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਹਨ, ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਲੈਣ ਦੇਣ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਚੌਪਈ ਉਹ ਲਖਮੀਰਾ ਜਹ ਕਹਾ ਕੀ ਉਹ, ਉਹ ਲਖਮੀਰ ਆ ਕੀ ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਹੀ, ਆ ਗਜਬ ਕੀ ਕਰਤਾ ਹੀ, ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਸਾਨੂੰ ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਸਹਿ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਗਾ। ਲਿਖਿਓ ਲਲਾਰ ਮੇਟ ਕਿਮ ਲੀਓ, ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਾ ਲੇਖ ਲਿਖਤਾ ਸੀਗਾ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਤੈਨੂੰ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦੇ ਦੇਣ ਲੱਗੇ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਤੂੰ ਝੂਠਿਆ ਕੀ ਕੀਤਾ ਆਪਦੇ ਮੱਥੇ ਤੋਂ ਆਪ ਇਹ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦੇ ਲੇਖ ਤੂੰ ਮਿਟਣੇ ਕਰ ਲਏ ਹਨ। ਹਮ ਆਏ ਤੋ ਕਰਨ ਨਿਹਾਲ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਇੰਨੀ ਦੂਰੋਂ ਤੈਨੂੰ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨ ਆਏ ਕਿ ਤੇਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦੇ ਦੇਈਏ, ਪਰ ਤੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਤੁਮ ਲਿਖਣ ਭਾਲ, ਔਰ ਤੇਰੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਲਿਖਣ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਆਏ ਸਾਂ,
असि लिखते तेरे लेख पर झूठिया तू सन झूठ बोल के जेड़े पातशाह जी दे लेख अपने मथे तो आप मेट लए हन। कपटी कै संतन नेर न वह, जेड़ा कपटी हुंदा झूठा बंदा हुंदा जेड़े संत लोग हुंदे हन उंदे नेड़े नहीं बैंदे, उंदी संगत नहीं करदे हन। और असी तेरे कोल नहीं रहना, तू झूठ बोलदा है, इसलिए सतगुरु ने उन्हूं फिटकना कर दिता। कई बारी सिखां दे विच साकत बिरती आ जांदी है। साकत उन्हूं कहंदे हन जिहड़ा पत्थर दी न्याई हुंदा है। जिहड़ा पत्थर है इह जल दे विच पिया रहिंदा है। वेखो जिन्ने मर्जी जल दे विच इहनूं पत्थर नूं तुसीं सुटना कर दो, जिन्ना चिकर मर्जी पिया रहिण दवो, और जदों तुसीं पत्थर नूं बाहर कढोगे उहनूं थौड़े ना तोड़ना करोगे, अंदरों सुके दा सुका ही रहे। इस तरह अपने विच वी बिरती है, आपां गुरु साहिब दे कोल रोज आउने आ, रोज मत्थे वी रगड़दे आ, महाराज कोल आके पाठ वी करदे हां, पर जिहड़ा आपणा सिदक है उह महाराज ते नहीं बज्जिया, और जिहड़ा भरोसा है उह महाराज ते नहीं बज्जिया, जिहड़ा महाराज दी जिहड़ी श्रद्धा है उह अपने दिल दे विच नहीं वड़ी गई। जिहड़ा जोड़ना सी आपां परमेशर नूं दे नाल अपने मन नूं, और आपां जोड़ी खड़े तन, ताना मत्थे भी टेकदे हां, सेवा भी करदे हां, बह के गुटके पाठ भी करदे हां, पर इहदा लाभ नहीं सानूं, इहदा कुछ कु लाभ हो सकदा है, पर जे पूर्ण तौर ते लाभ लैणा है मन करके परमेशर दी सेवा करो, परमेशर दा नाम जपो, पत्थर दी न्याई नहीं रहणांगा। आब हम इत ते चलियो चहे, महाराज कहंदे होने असी तेरे कोल रहना, हुण असी इत्थों जाना है, और महाराज ने आख्या हुण असी इत्थों कूच करना चाहुंदे हां। नह शस्त्र किश बस्त्र दयो, और महाराज जिंदे कोल भी जांदे सन वधाई लैंदे सन, उत्थे कोई ना कोई अपनी निशानी जरूर दे के जांदे सन। महाराज किसी नूं शस्त्र दे सन जां किसी नूं कोई वस्त्र दे सन, पर लखमीर नूं ना कोई महाराज ने शस्त्र दिता ना कोई वस्त्र दिता, किसी प्रकार की कोई भी जिहड़ी निशानी है वह अपनी नहीं देनी कीती है। नैन जरानू उसते लयो, और ना ही किसी प्रकार का लखमीर तो कोई नजराना लिया महाराज ने। महाराज उतो बस खड़े हुए हैं, जदों उन्हें झूठ बोलना किया है, महाराज ने नाल दी नाल सिंघां नूं हुक्म करता कि इतों बस हुण चाला पाउणा है। इस तरह महाराज दीने कांगड़े तो वधायक हुए हैं, और महाराज जी ने समझाउणा किया है और कहना किया है झूठियां दे नाल गुरु का कोई संग नहीं, और जिहड़े गुरु रूप गुरु दे संत जन हन उन्हां दा भी झूठियां दे नाल किसे प्रकार दा कोई मेल मिलाप नहीं गा। और जिहड़ा दुष्ट है जे कोई ओह दुष्टताई करदा है संतों दे नाल मेल नहीं रखदा, और महाराज ने झूठ नूं कोई थां नहीं दित्ती, महाराज ने पाप नूं कोई थां नहीं दित्ती, महाराज ने जे रख्या सच ते पुन रख्या है, ऊड़ न खुटे नानका उड़क सच रही। जड़ा सदीव रहन वाला वो सच है, जड़ा झूठ है इन्हें एक ना एक दिन ये जड़ा झूठ का भांडा ये फुटना ही फुटना है। किन्ने मर्जी आपा झूठ मार के किसी नूं छल गए, पर जड़ा सच है एक दिन इन्हें सामना ही आना ही आना है। 100 दिन चोर दे हुंदे हन पर एक दिन ही साध दा हुंदा है, साध एक दिन दे विच सारियां कसरां कढ दिंदा है। और महाराज ने जिहड़ी पहल दित्ती है वह सच नूं दित्ती है, और आपां वी महाराज अगे बेनतियां करिया करीए कि महाराज सानूं सच बोलन जोगे बना, सानूं सच बोलन दी ताकत बख्श, सानूं सच दे जोग कर दे महाराज, और साढ़े जिहड़े कर्म हन वह भी सच्चे कर दे उच्चे कर दे, और करन वाला गुरु है गुर करना कर होवे मुक्ता।
और गुरु की कृपा दे सदका ये सच दे नाल जुड़िया जांदा है, सच दे विच भिजिया जांदा है। जे गुरु ना कृपा करे, जे गुरु ना वाह फड़े ता फिर खवार ही हुंदा। और गुरु रहम सदा करदा है, रहमत लैण दा वल होवे, मंगण दा वल होवे, गुरु सदा देंदा है। दद्दा दाता एक है सब को देवनहार, देंदे तोट न आवे अगंत परे भंडार। और जेड़ा महाराज है सदा दाता देन वाला, किसे प्रकार दी उंदे घर विच कमी नहीं। जे कमी है लैण वालियां चो है, मंगण वालियां चो, उन्हां नूं मंगणा ही नहीं आउंदा। रहमतां दे घर रहमत करन, कृपा करन अपने ते। और आपा रोज अरदास बेनती करिया करिए संध्या वेले अमृत वेले कि महाराज सानू सदबुद्धि बख्श। सदबुद्धि जिंदे कोले आ गई उहदे कोले सारियां भगतां आपे आ जाणगियां। जिंदे कोले गुरु नानक आ गया उहनू किसे प्रकार की कोई तोड़ ही नहीं रहनी। तां महाराज दा अपना इतिहास सरवण कीता है और महाराज ने जो ज्ञान दे वचन दसे हन, महाराज कृपा करन अपने हिरदे विच भी वसन। कथा विचारा करदिआं अनेक प्रकार दीआं बेअंत भुल्लां रहि गईआं हन। दास खिमा दा जाचक है, कोटन कुड़वाद तन तन श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज दा कोटन कुड़वार धनवाद। सारी साध संगत दा हुण अखीरलीआं पंगतियां पढ़ के कथा दी समाप्ति है। नह शस्त्र किश बस्त्र दयो, नह नजरानो उस तै लयो। वाहिगुरु जी का खालसा, श्री वाहिगुरु जी की।